मैं गुरदीप कौर आप सबका स्वागत करती हूँ कुक ईजी पर। आज हम काढ़ा बनाने जा रहे हैं। काढ़े में जो जो सामान लगता है वो ये है: देसी घी, दालचीनी, काली इलायची, सफ़ेद इलायची, जायफल, लौंग, एक मिठी सौंफ, ये ज्वाइन और ये काली मिर्च, और इधर है ये तुलसी के कुछ पत्ते लिए हैं मैंने, और ये है अदरक, ये चीनी है, ये पत्ती है और ये नमक है। ये और मसाला कूटने के लिए चाहिए। और मैंने ऑलरेडी ये सारा मसाला कूट के तैयार किया हुआ है। काढ़े के लिए मैंने पानी रख दिया है। 2 कप चाय बना रही हूँ मैं, और पानी मैंने थोड़ा ज़्यादा लिया है क्योंकि 15-20 मिनट इसको हमने बॉयल भी करना है। आंच हमने धीमी रखनी है। मैं मसाले डाल रही हूँ। 2 कप का लिए हमने मसाला अंदाज से डाल देना है। आप पानी ज़्यादा भी रख सकते हो। ये तुलसी के पत्ते, ये अदरक, इसको कूटना पड़ेगा। अभी मैं पूरा नहीं दूंगी, थोड़ा दूंगी। चीनी आप ज़्यादा पीते हो ज़्यादा डाल लो। ऐसे तो इसमें थोड़ी चीनी ज़्यादा ही डाली जाती है, लेकिन जितनी आप पीते हो उतनी चीनी डालिए। पत्ती भी हमने थोड़ी देनी है, ज़्यादा पत्ती नहीं डालनी। 2 चुटकी या 1 चुटकी नमक देना है। नमक स्वाद अनुसार हल्का ही देना है। अब मैं इसको ढक दूंगी और आंच धीमी कर दूंगी। धीमी आंच में इसको 15-20 मिनट हमने बॉयल कर लेना है। हमारी चाय बॉयल हो रही है। और ये सर्दी का मौसम में बच्चों और बूढ़ों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। सोते समय ये चाय थोड़ी थोड़ी पीने से आराम मिलता है। खांसी जुकाम से भी आराम मिलता है। ये हमारी चाय अभी तैयार ही हो चुकी है, पक चुकी है। अभी हम इसको छान लेंगे। ये हमारी चाय तैयार हो गई। अभी मैं इसमें घी दे रही हूँ। अगर किसी की ब्लड प्रेशर की शिकायत हो तो इसमें चीनी और नमक आप कम मात्रा में भी डाल सकते हैं। बीपी पेशेंट के लिए घी आप कम मात्रा में भी डाल सकते हैं। ये हमारा काढ़ा तैयार है। काढ़ा पीजिए और मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।